मुझे मालूम है दोस्तों, आप कभी ना कभी तो डीजे में गए रह गए, ज़रूर नाच गाना गाया रहेगा, डीजे के अंदर नाचे ज़रूर रहेगा, या तो आप लाइव कॉन्सर्ट में कभी गए रह गए जहाँ पे स्टेज पे खड़े हुए बंदे कुछ ना कुछ गिटार से बजा के गाना गाते हैं जो कि हमें बिल्कुल समझ में नहीं आता है। ये ऐसी जगह पे नहीं गए रह गए तो आप थिएटर में जहाँ पे नाटक वगैरह प्ले होते हैं या सिनेमा घरों में तो ज़रूर गए रह गए। तो ये सब जगह पे एक चीज़ अगर आपने देखा रहेगा तो कॉमन रहता है, वो है स्पीकर्स। क्योंकि स्पीकर के बिना आप आवाज़ को सुन ही नहीं सकते। हालांकि स्पीकर कैसे काम करता है उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, यहाँ पे आई का जो आइकन है उस पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं स्पीकर की जगह लेने वाला हूँ एम्पलीफायर। ये बेसिकली एम्पलीफायर होता क्या है कि माइक से लेकर स्पीकर के बीच में जो इतना बड़ा साउंड हमें प्ले करने का काम करता है वो है एम्पलीफायर। तो ये एम्पलीफायर क्या है, कैसे काम करता है, उसके लिए एक छोटा सा एक GIF में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, अगर जब भी पावर हम लोग कोई भी चीज़ का बढ़ा देते हैं और एक नॉर्मल गिटार का भी आप तार बजाओगे तो स्पीकर का आवाज़ देखो कितना बाहर निकल सकता है। तो ये है हमारा एम्पलीफायर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि एम्पलीफायर कैसे काम करता है, कितने प्रकार के एम्पलीफायर है और ये सब प्रकार के बीच में टेक्निकल डिफरेंस क्या है, ये सब चीज़ों को आज हम लोग इस वीडियो के ज़रिए सीखने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निकेत शाह। आप मुझसे कई सारे सोशल मीडिया वेबसाइट्स के जुड़ सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, ये सब माध्यमों के ज़रिए आप मुझसे जुड़ सकते हो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले व्हाट इज़ एम्पलीफायर, हाउ इट वर्क्स, एम्पलीफायर के क्लासेस और उन सब क्लासेस के बीच में टेक्निकल डिफरेंस, ये सब चीज़ों को हम लोग इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं व्हाट इज़ एम्पलीफायर। तो बेसिकली आपको नाम से ही मालूम पड़ता रहेगा कि एम्पलीफायर यानी कि कुछ बढ़ाने की चीज़। हालांकि उसको बहुत सारी भाषा में इलेक्ट्रिक एम्पलीफायर या एम्प्स के नाम से भी पहचाना जाता है। बेसिकली इसका जो काम है वो इंक्रीज़ करना है पावर के सिग्नल्स को, जिसमें वोल्टेज और करंट शामिल रहते हैं पावर के अंदर। ये दो चीज़ों को वो बढ़ाने का जो काम करता है वो है एम्पलीफायर। हालांकि अगर मैं ऑडियो सिस्टम्स की बात करूँ तो एम्पलीट्यूड को बढ़ाने के लिए काम करता है और इसका जो मेन काम है गेनिंग सिग्नल जो रहता है, यानी कि माइक से आवे सिग्नल्स को गेन करके बढ़ाने का काम जो करने का काम करता है पावर के ज़रिए। उस पावर को यानी कि जो गेन किए हुए सिग्नल्स को बढ़ाने का या एम्पलीफायर करने का जो काम होता है वो एम्पलीफायर करता है। यानी कि इन शॉर्ट सरल भाषा में बता दूँ कि माइक से आने वाले आवाज़ को बढ़ा के बहुत सारे लोगों को सुनाई दे इतने बड़े आवाज़ में कन्वर्ट करने का जो काम करता है वो एम्पलीफायर करता है। तो ये हो गया बेसिक उसका काम। ये काम कैसे करता है, तो जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही एग्जांपल दिया माइक के बारे में, तो माइक का ही एग्जांपल दे देता हूँ। मान लो कि जैसे मैंने बताया लाइव कॉन्सर्ट में आप गाना गा रहे थे, करेक्ट। तो लाइव कॉन्सर्ट में जब भी सिंगर जो रहता है वो गाना गाता है माइक के ज़रिए, अगर डायरेक्टली उस माइक को स्पीकर के ज़रिए अटैच कर दिया जाए तो क्या आपको मज़ा आएगा? स्पीकर में से आवाज़ ही नहीं आएगा, करेक्ट। क्योंकि स्पीकर जो रहता है वो या माइक जो रहता है उसमें आवाज़, अब अगर ह्यूमन बंदा अगर आवाज़ देगा तो इतनी फ्रीक्वेंसी नहीं जनरेट हो पाएगी कि स्पीकर जो उसको महसूस कर पाएगा, स्पीकर उसको बढ़ा सके। तो उसको बढ़ाने के लिए लगता है हमें एम्पलीफायर। तो ये काम होता है एम्पलीफायर का कि जो भी इनकमिंग सिग्नल्स है उस सिग्नल्स को बढ़ा के आउट में बड़े सिग्नल्स में कन्वर्ट करके कोई भी जो स्पीकर्स वगैरह है उसको देना, जिसके ज़रिए आपको लाउड स्पीकर के ज़रिए आवाज़ आपको बड़ा सुनाई देता है। तो इसका ये बेसिक ब्लॉक डायग्राम है जिसमें इनपुट बताया गया है, प्रीएम्प्स बताया गया है, वोल्टेज एम्प्स बताया गया, यानी कि आने वाले सिग्नल्स को वोल्टेज के एम्पियर्स के कन्वर्ट करके उसमें ट्यूनिंग करके पावर एम्पलीफायर करके यानी कि वोल्टेज और करंट को बढ़ा के फिर आउटपुट में स्पीकर के ज़रिए बाहर निकालता है। तो ये जो बीच का जो काम होता है वो हमारा एम्पलीफायर करता है। तो जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने कई सारे ऑनलाइन कोर्सेज चालू कर दिए जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर हार्डवेयर, लैपटॉप रिपेयरिंग, जल्दी हम लोग सोलर पैनल्स का भी रिपेयरिंग का भी कोर्स चालू करने वाले हैं, इंडक्शन का चालू हो गया है, प्रोग्रामिंग है, एम्बेडेड सिस्टम्स, वैसे कई सारे कोर्सेज चालू कर दिए और भी हम लोग बहुत सारे नए नए कोर्सेज चालू करने वाले हैं। ये सब कोर्सेज करने के लिए आपको प्लस पॉइंट ट्रेनिंग ऐप जो कि गूगल प्ले स्टोर से वो डाउनलोड करना रहेगा, या आप वेबसाइट के ज़रिए करना चाहते हो तो www.pluspointonline.com ये वेबसाइट में विजिट करके आप ऑनलाइन कोर्सेस आसानी से सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो व्हाट्सअप नंबर दिया है उस पर खाली हाई का मैसेज डाल दीजिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अभी छोटे से इंट्रोडक्शन के बाद आगे बढ़ते हैं। अभी यहाँ पे देखेंगे कि जो एम्पलीफायर्स है उसके प्रकार कितने हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं क्लासेस ऑफ एम्पलीफायर। तो बेसिकली अगर क्लासेस की बात करें तो क्लास A, B, C, D से लेकर T तक, तो इतने सारे क्लासेस ऑफ एम्पलीफायर्स रहते हैं। अभी हम लोग ये सब जो क्लासेस ऑफ एम्पलीफायर्स है उन सब के बीच में टेक्निकल डिफरेंस क्या क्या है वो सब हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए टेक्निकल डिफरेंस जो है कि मेन है इस वीडियो का हार्ट है, उसको हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास A एम्पलीफायर से। क्लास A एम्पलीफायर जो रहता है वो सिंपल इन डिज़ाइन है, यानी कि बहुत ही बेसिक डिज़ाइन है और
काफ़ी सारी जगह पे आपको क्लास ए का ही एम्पलीफायर्स इस्तेमाल होते हुए नज़र आएगा। इसका जो मेन कारण है वो है लो डिस्टॉर्शन लेवल। इसके अंदर जो डिस्टॉर्शन का लेवल है वो बहुत ही हद तक कम है, और बाकी के साथ में अगर कंपैरिजन करें तो ये हायर लीनियरिटी डिवाइसेस है, यानी कि इसकी जो लीनियरिटी की जो कैपेसिटी है वो बहुत ही बढ़िया है। इसके अंदर टेक्निकल डिफरेंस की बात करें तो इसके अंदर एक ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता है एम्पलीफाइंग करने के लिए। इसमें होता यूँ है कि जो सिग्नल का जो इनपुट का जो वेव फॉर्म यहाँ पे आ रहा है, आपको नज़र आ रहा है, ये ऊपर की साइड में कर्व है और नीचे की साइड में एक कर्व है जो कि एसी सिग्नल के जैसा आपको नज़र आ रहा है। आउटपुट में भी उसी प्रकार के सिग्नल्स आपको नज़र आ रहे हैं, तो इसकी वजह से जो ट्रांजिस्टर रहता है वो हमेशा ऑन रहता है। इसी कारण इसको क्लास ए एम्पलीफायर बोला जाता है। हालांकि इसमें अगर करंट का सोर्स बहुत ही कम रहे तो भी जो आउटपुट रहता है उसमें मैक्सिमम करंट जो है वो पैदा करने की ताकत रखता है। इसी कारण ये जो एम्पलीफायर है वो ज़्यादातर फेमस हुआ है, और ये जो है वो एक एम्पलीफायर जो है कि लीनियर ऑपरेशन पैदा करता है, यानी कि आउटपुट में भी 360 डिग्री का एंगल बनाता है। अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे नीचे भी कर्व है और ऊपर की कर्व है, तो ये जो है वो क्लास ए एम्पलीफायर के कारण का है। और अगर इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात करूँ तो एडवांटेज की बात करें तो हम लोग ने मैंने बताया कि नॉन डायरेक्ट डिस्टॉर्शन है, इसके अंदर जो डिस्टॉर्शन का जो लेवल है वो बहुत ही कम है। इसका जो रिपल वोल्टेज है वो भी बहुत कम है। फिर इसमें फ्रीक्वेंसी कंजम्पशन जो है वो रिक्वायर्ड ज़रूरत नहीं है, उसको ज़रूरत ही नहीं है। फिर इसमें स्विचिंग डिस्टॉर्शन भी नहीं है, क्योंकि इसमें एक ही ट्रांजिस्टर का प्रयोग है, इसलिए हम लोग स्विचिंग भी इसमें डिस्टॉर्शन नहीं है। फिर हमिंग साउंड वगैरह इसमें बहुत ही कम आता है, और साथ ही साथ अगर लो डिस्टॉर्शन ऑफ वोल्टेज एंड करंट, ये इसमें जो एम्पलीफाइंग के लिए वोल्टेज और करंट का जो डिस्टॉर्शन रहता है वो भी बहुत ही कम इस्तेमाल होता है। डिसएडवांटेज की बात करें तो इसकी एफिशिएंसी बहुत ही कम है, पावर लॉस भी इसके अंदर ज़्यादा है, क्योंकि अगर थोड़ा भी सिग्नल आए तो भी ये बहुत ज़्यादा आउटपुट में करंट निकालता है, पैदा करता है। इसकी वजह से ये जो डिस्टॉर्शन लेवल उसका बहुत कम है, उसकी वजह से एफिशिएंसी उसकी थोड़ी सी गिर गई है, जो कि खाली 25 से लेकर 30% एफिशिएंट रहता है। ये बहुत ज़्यादा बल्कि है, क्योंकि उसके अंदर एक ट्रांसफार्मर का भी प्रयोग करना पड़ता है एम्पलीफाइंग करने के लिए, और इसकी वजह से ये जो इसका जो हीटिंग सिस्टम रहता है या ट्रांजिस्टर का जो सिस्टम है कंटिन्यूस ऑन प्रोसेस में रहता है, इसकी वजह से जो हीटिंग है उसका वो भी काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो ये क्लास ए एम्पलीफायर के एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात हुई। आगे बात करते हैं क्लास बी एम्पलीफायर के बारे में। तो क्लास बी एम्पलीफायर में 2 ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव साइकिल का प्रयोग होता है। हालांकि अगर सही तरीके से बताने की आपको कोशिश करूं तो इसमें जो 2 ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया उसको पुश पुल सिचुएशन में लगाया जाता है, जो कि फैट रहता है या बाइपोलर आपको ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता है। अगर आपने ट्रांजिस्टर का वीडियो नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। इसके अंदर होता है क्या है कि जब भी एक ट्रांजिस्टर चालू रहेगा तो दूसरा ट्रांजिस्टर बंद रहेगा उसी सिचुएशन में। तो मतलब जब भी आपको इनपुट में कोई सिग्नल आ रहा है तो आउटपुट में अगर एक ट्रांजिस्टर आपको आउटपुट निकाल रहा है तो दूसरा जो ट्रांजिस्टर है उस समय बंद रहेगा। तो इसके कारण क्या होता है कि जो ट्रांजिस्टर जो है आउटपुट निकालता है तो वो एक ट्रांजिस्टर आधा आउटपुट निकालता है और दूसरा ट्रांजिस्टर आधा आउटपुट निकालता है। तो इसी कारण जो रहता है इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी काफ़ी सारे हैं। एडवांटेज की सबसे पहले बात करें तो जैसे क्लास बी एम्पलीफायर के अंदर इनपुट जितने भी सिग्नल्स आ रहे हैं उससे ज़्यादा आउटपुट बनाने की इसकी काबिलियत है, क्योंकि इसके अंदर जो डिस्टॉर्शन लेवल बहुत ही कम होने की वजह से, साथ ही इसका पुश पुल जो सिचुएशन है इसकी वजह से जो आउटपुट आपको मिलता है वो काफ़ी हद तक बढ़िया मिलता है। लेकिन अगर डिसएडवांटेजेस की बात करें तो हाई हार्मोनिक डिस्टॉर्शन है, इसमें जो हार्मोनिक डिस्टॉर्शन रहता है बहुत ही ज़्यादा रहता है। इसमें एक खास बात कि ये जो है मतलब 0.7 या माइनस या प्लस कोई भी 0.7 से कम वोल्टेज का अगर इनपुट सिग्नल आता है तो उसको वो समझ नहीं पाता है, क्योंकि जो ट्रांजिस्टर रहता है उसको कम से कम 0.7 वोल्टेज का फ्रिक्वेंसी चाहिए ऑपरेट करने के लिए। लेकिन यहाँ पे अगर बहुत ही ऐसा कोई आवाज़ है जो 0.7 वोल्ट से भी कम फ्रिक्वेंसी पैदा कर सकता है तो यहाँ पे ये क्लास बी के लिए काम नहीं कर सकता। तो अभी आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्लास ए बी एम्पलीफायर्स। ये क्लास ए बी का जो इस्तेमाल है वो मतलब प्रॉपर्टी लिया है इसने, कॉम्बिनेशन ऑफ क्लास ए और क्लास बी दोनों को मिक्स करके बनाया गया ये है। अगर क्लास ए की बात करें तो जिसमें आउटपुट जो था हमें प्योर साइन वेव मिलता था, अगर आपने देखा रहेगा कि क्लास ए में हमें प्योर साइन वेव मिल रहा है। क्लास बी में अगर मैं बात करूं तो आपको 2 ट्रांजिस्टर जो है बारी बारी काम करते थे, पुश पुल टाइप, जिसमें एक ट्रांजिस्टर अगर चालू है तो दूसरा बंद है, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही एक्सप्लेन किया है, जिसमें आधा आधा करके आपको 2 आउटपुट मिलता था। क्लास ए बी जो है उन दोनों का भाई है, यानी इसने क्या किया है, क्लास ए का थोड़ा प्रॉपर्टी लिया है, क्लास बी का भी थोड़ा प्रॉपर्ली किया है, और ये आज की तारीख में
अगर आप बाज़ार में ख़रीदने जाओगे तो ए बी एम्पलीफायर्स अगर अच्छी क्वालिटी के लेने जाओगे तो ए बी एम्पलीफायर्स ज़्यादातर मिलते हैं। अभी होता क्या है कि इसमें भी दो ट्रांजिस्टर का ही प्रयोग होता है, लेकिन ये इसमें कैसा रहता है कि जो अमाउंट है वोल्टेज का वो 5 to 10% तक वेरी कर सकता है इसके अंदर भी जो ट्रांजिस्टर यूज़ करते हैं वो फैट या बाइपोलर ट्रांजिस्टर का ही इस्तेमाल होता है। यहाँ पे होता है क्या है कि एक जो हाफ साइकिल है वो पूरी तरह से फॉलो होता है, लेकिन दूसरा जो हाफ साइकिल जो रहता है वो आधा ही रहता है। अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखोगे उसका बेजिंग जितना रहेगा उसके अनुसार जो सेकेंड हाफ साइकिल है वो पूरी तरह से कंप्लीट नहीं होता है। यानी कि इसके एंगल की अगर मैं बात करूँ तो जैसे क्लास ए की बात की थी हम लोग ने, वो 360 डिग्री के पूरा एंगल बनाता था। यानी कि अगर मैं गोलाकार स्वरूप बनाऊँ इसका आधा ये और आधा तो 360 डिग्री एंगल बनता था। क्लास बी की बात करें तो जनरली हम लोग बोल सकते कि आधा आधा हो सकता था, यानी कि 360 का आधा 180 डिग्री के आसपास का एंगल बनाता था। और क्लास ए बी की बात करें तो ये 180 और 360 के बीच का एंगल बनाता है। इसी का कारण है कि जो क्लास ए बी जो एम्पलीफायर डिज़ाइन किया गया वो पुशपुल सिचुएशन में ही डिज़ाइन किया गया, लेकिन इसमें जैसे कि बी की खासियत है, बी के अंदर कैसा है कि दो ट्रांजिस्टर अलग अलग साइकिल बनाते हैं, इसी प्रकार से दो ट्रांजिस्टर यहाँ पे अलग अलग सिचुएशन बनाते हैं, लेकिन क्लास ए जैसा फुल साइकिल बनाता है तो ये क्लास ए का फुल साइकिल बनाने से पहले ही रोक लेता है। तो ये उसका जो एंगल जो रहता है वो 180 से लेकर 300 डिग्री के 360 डिग्री के अंदर बनता है। अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको रेड मार्क जो दिखाई दे रहा है उतना ही एंगल एक ए बी जो एम्पलीफायर जो रहता है बनाता है। ये भी एक लीनियर बिहेवियर है इसका। इसके अंदर जो डिज़ाइन जो एम्पलीफायर है वो बहुत ही सिंपल है एज़ कम्पेयर टू अगर मैं ए की बात करूँ बी की बात करूँ उससे थोड़ा सा सिंपल होता है इसका डिज़ाइनिंग। इसका डिस्टॉर्शन या एम्पलीफिकेशन जो रेट है एम्पलीफिकेशन के ज़रिए डिस्टॉर्शन का रेट वो 0.1% है। साउंड क्वालिटी बहुत ही हाई है, बहुत ही बढ़िया है। तो जो लोग ए का इस्तेमाल करते हैं उसके यहाँ पे ए बी ज़्यादा बेहतर रहता है। क्यों? इसके अंदर अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूँ तो 50% है इसकी एफिशिएंसी, हालांकि डिसएडवांटेज माना जाता है एज़ कम्पेयर टू बी, क्योंकि बी का जो ये जो एफिशिएंसी लेवल है बहुत हद तक ज़्यादा है। लेकिन क्लास ए बी क्यों बोलते हैं? क्योंकि ए में बहुत अच्छे साउंड क्वालिटी आता था, अगर इससे भी अच्छा साउंड क्वालिटी चाहिए तो ए बी का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें पावर कंजम्पशन रेट भी कम है। हीटिंग जो रहता है वो हीटसिंग की जगह थोड़ा सा कम हो जाता है एज़ कम्पेयर टू ए और बी के जगह पे। मतलब यहाँ पे बी के अंदर थोड़ा सा हीटिंग कम रहता है लेकिन ए के अंदर हीटिंग ज़्यादा है, तो इसके अंदर भी थोड़ा सा हीटिंग का जो सेंसिटिविटी ज़्यादा है, लेकिन एफिशिएंसी जो है 50% है। तो हालांकि डिसएडवांटेज है, लेकिन हम लोग बोल सकते हैं कि ए के मुकाबले तो काफ़ी हद तक अच्छा गिना जाता है। अभी आगे बढ़ते हैं क्लास सी एम्पलीफायर। ये जो क्लास सी जो रहता है वो ग्रेट एफिशिएंसी बट पुअर लीनियरिटी है। इसकी जो लीनियरिटी है वो बहुत ही कम है एज़ कम्पेयर टू ए बी और ए बी तीनों एम्पलीफायर से बहुत ही इसकी लीनियरिटी कम है, और हमें सुनने के लिए जो चाहिए वो लीनियरिटी चाहिए। हालांकि इसके लिए हम लोग क्लास सी का इस्तेमाल नहीं करते हैं साउंड एम्पलीफायर्स के अंदर। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर ऑसिलोस्कोप या हाई फ्रीक्वेंसी साइन वेव ऑसिलेटर्स या आरएफ के सिग्नल्स अगर बनाने की बात आती है तो वहाँ पे क्लास सी एम्पलीफायर का हम लोग प्रयोग करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे एक ही एम्पलीफायर रहता है और एक समझो कुछ एक ऐसा डिवाइस या जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि कॉइल जैसी कोई प्रोडक्ट यूज़ करके हम लोग इसके अंदर एम्पलीफिकेशन होता है। तो ये बेसिकली क्लास सी एम्पलीफायर गिना जाता है। अगर एडवांटेजेस की बात करें तो एफिशिएंसी इसकी काफ़ी हद तक ज़्यादा है, फिजिकल साइज़ उसकी बहुत ही कम है, तो और पावर कंजप्शन इसका बहुत ही लो है। अगर डिसएडवांटेज की बात हो तो ये लीनियर नहीं है क्लास सी, उसका जो एम्पलीफिकेशन है बहुत ही कम है। ऑडियो एम्पलीफायर के लिए यूज़ नहीं कर सकते, आरएफ इंटरफेरेशन के लिए बहुत ही अच्छी तरह से इस्तेमाल हो सकता है। और अगर मैं इसके वेव फॉर्म की बात करूँ तो ये जो रेड मार्क दिख रहा है आपको, इतना ही वेव फॉर्म ये बनाता है, ये पूरा हाफ साइकिल भी नहीं बना पाता है। तो ये जो है क्लास ए एम्पलीफायर, अगर मैं तीनों चारों जो जितने अभी तक मैंने बताया अगर उसके कंपैरिजन की बात करें तो क्लास ए की जो एफिशिएंसी है 0 से लेकर 20% है, थियोरेटिकली 50% है, लेकिन 10 से 20% वो एफिशिएंट है। लीनियरिटी के मामले में बहुत ही अच्छा है। अगर उसके वेव फॉर्म की बात करें तो 360 डिग्री का एंगल बनाता है। क्लास बी की बात करें तो उसकी एफिशिएंसी 35 से लेकर 50% तक की एफिशिएंसी है, थियोरेटिकली वो 78% तक की है। लीनियरिटी के मामले में ए से थोड़ा सा कम है, और साइकिल के मामले में 180 डिग्री का साइकिल वो बना देता है। ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ 180 डिग्री का साइकिल, करेक्ट। इसके बाद में ए बी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे ए और क्लास बी ये दोनों के बीच का ये गिना जाता है। इसकी लीनियरिटी जो है वो भी दोनों के बीच की आती है,
और ये जो साइकिल बनाता है 181 डिग्री से लेकर 359 डिग्री के बीच में कोई एंगल ये बनाता है। क्लास सी की बात करें तो एफिशिएंसी उसकी बहुत अच्छी है, 50 to 60%, मैक्सिमम 90% हो सकती है। और लीनियरिटी जो रहती है वो बहुत ही वर्स्ट है, यानी कि अगर साउंड के लिए अगर आप बात करें तो इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। और अगर साइकिल की बात करें तो 180 से भी उसका कम का साइकिल बनता है, जैसे कि यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। तो ये जो है हमारे अलग अलग क्लासेस ऑफ एम्पलीफायर्स है। लेकिन आजकल जो ज़्यादा फेमस और भी हो रहा है वो है डिजिटल एम्पलीफायर्स, जिसको हम लोग क्लास डी एम्पलीफायर्स बोले। हालांकि क्लास डी से लेकर जे तक जितने भी एम्पलीफायर्स आते हैं वो सब डिजिटल रहता है। डिजिटल एम्पलीफायर्स की बात करें तो ये नॉन लीनियर स्विचिंग एम्पलीफायर्स रहता है, जिसमें PWM एम्पलीफायर्स रहता है। ये PWM एम्पलीफायर्स का मतलब ये होता है, क्लास ए में कैसा था, वेव फॉर्म्स रहता है, करेक्ट। यहाँ पे डिजिटल सिग्नल्स रहता है। डिजिटल का सिग्नल्स आप देख सकते हैं, PWM सिग्नल्स है, जहाँ पे वेव फॉर्म ऊपर की तरफ जा रहा है तो यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है बॉक्स का एरिया बड़ा होते जा रहा है। जैसे जैसे वेव फॉर्म नीचे जा रहा है बॉक्स का एरिया छोटे होता है, जैसे एकदम नीचे आ गया तो बॉक्स जो है एकदम छोटा हो गया, फिर वापस से बढ़ा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बॉक्स की साइज़ बढ़ती गई। तो ये हिसाब से इसको हम लोग PWM बोल सकते हैं, यानी कि पल्स विथ मॉड्यूलेशन एम्पलीफिकेशन बोल सकते हैं। इसमें अगर एम्पलीफाइंग की कैपेसिटी एफिशिएंसी की बात करें तो 100% एफिशिएंट है ये। येस, 100% एफिशिएंट है। इसमें कोई साइकिल जैसा कोई सिस्टम नहीं रहता, या इसमें वेव फॉर्म जैसा कोई सिस्टम नहीं रहता। इसमें जो वोल्टेज और करंट की वेव फॉर्म की ओवरलैप्स हो सकता है, यानी कि इसमें बहुत ही आपको ये दिख रहा है, इसमें वोल्टेज और करंट दोनों इसमें आप ट्रांजिस्टर शामिल हो सकते हैं। ये इसमें भी जो ट्रांजिस्टर या मॉसफेट का इस्तेमाल होता है वो हमेशा ऑन स्टेट में रहता है। यहाँ पे पुश पुल का भी कभी कभी प्रयोग होता है, जिसमें एक चालू तो एक बंद चालू, इस तरह से पुश पुल का ट्रांजिस्टर का भी इसके अंदर प्रयोग हो सकता है। इसके अंदर एडवांटेज इसकी बात करें तो इसके एफिशिएंसी लेवल 90% तक पहुंच सकती है। लो पावर डिस्पर्शन रहता है, यानी कि पावर भी बहुत कम खाता है। लेकिन इसकी जो डिज़ाइन रहती है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स है एज़ कम्पेयर टू AB, यानी कि A ले लो, B ले लो, AB ले लो, C ले लो, कि जितने भी एम्पलीफायर्स आपने अभी तक के लिए जो डिजिटल नहीं है वो सब के कंपैरिजन में अगर क्लास D एम्पलीफायर्स की बात करें तो इसका जो डिज़ाइनिंग वर्क रहता है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स रहता है। आई होप कि ये चीज़ें आपको समझ में आई रहेगी। लेकिन हम लोग थोड़ा सा दोबारा एक बार सब एम्पलीफायर्स को देख लेते हैं। क्लास A जो है हम लोग ज़्यादातर इस्तेमाल करते थे जूने में, आज की तारीख में भी यूज़ करते हैं, जो 360 डिग्री का एंगल बनाती है। क्लास AB की बात करें तो इसका जो एंगल जो रहता है वो एक तरफ से पूरा और दूसरा वेव फॉर्म जो रहता है वो बहुत ही कम बनाता है। क्लास B में एक ही बाजू पूरा बनाता है, फिर दूसरी बाजू पूरा बनाता है, दोनों के बीच में गैपिंग आता है थोड़ा सा। क्लास C का बहुत ही वर्स्ट, जिसको हम लोग एफिशिएंसी लेवल बोल सकते हैं या लीनियरिटी लेवल बोल सकते हैं। और क्लास D से लेकर T की जो रेंज है वो सब डिजिटल एम्पलीफिकेशंस में आता है। तो आज की तारीख में ज़्यादातर हम लोग A या AB का इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है एम्पलीफायर के केसेस में। आई होप कि दोस्तों ये आपको वीडियो समझ में आ रहेगा। थोड़ा सा लेंथी ज़रूर था, लेकिन याद रखिए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई। आपको यूट्यूब में सर्च मार लो, ऐसी जानकारी किसी ने नहीं दी रहेगी। अगर आपको कोई भी कोर्स करना है, कोर्सेज के रिलेटेड जानकारी चाहिए तो ये व्हाट्सअप नंबर है मेरा, उसमें हाई का मैसेज डाल दिए तो पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आप मेल करना चाहते हो तो ये मेरा मेल आईडी है, जिस पे आप मेल भी कर सकते हैं। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ रहेगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। कमेंट में ज़रूर लिखिए कि वीडियो कैसा लगा। याद रखिएगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। अगर बेल का आइकन दबा दिया तो मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। थैंक यू, थैंक्स फॉर लिसनिंग। और अगले वीडियो में ज़रूर वापस फ्राइडे को शाम को 6:30 बजे ज़रूर मिलेंगे और कुछ नए वीडियोज़ को देखेंगे।